उत्तर प्रदेश के वाराणसी में लगातार बारिश के बाद गंगा नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है, जिससे काशी में रहने वाले लोगों की समस्याएं भी इन दिनों तेजी से बढ़ती जा रही हैं। गंगा नदी का जलस्तर बढ़ने से नमो घाट समेत तमाम जगहों पर सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है। सामने आए इस वीडियो में देखा जा सकता है कि नमो घाट पूरी तरह से जलमग्न हो चुका है। यहाँ बना नमस्ते के आकार का सबसे बड़ा शिल्प भी आधे पानी में डूबा हुआ है। घाट की सीढ़ियां और आसपास के क्षेत्र में जलमग्न हो चुका है। इस पूरे वाक्य का एक वीडियो भी सामने आया है जो अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। तो ऐसे में आइए आपको भी दिखाते हैं ये वीडियो। वीडियो में आप देख सकते हैं कि गंगा नदी के पानी का स्तर बढ़ने की वजह से नमो घाट डूबता दिखाई दे रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गंगा नदी का जल स्तर बढ़ने और हालात को देखते हुए प्रशासन ने नमो घाट पर नीचे जाने पर रोक लगा दी है। साथ ही घाट पर फोटो खिंचवाने और सेल्फी लेने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। सुरक्षा के लिहाज से घाट पर लगातार सुरक्षाकर्मी तैनात हैं। खबरों के मुताबिक वाराणसी में गंगा का जलस्तर तेजी से बढ़ने से शहर के कई घाट जलमग्न हो चुके हैं। वीडियो डेस्क amarujala.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।